गाइस ये देख सकते हो इस वक्त आपका भाई भुट्टो भाई के यहाँ क्या चल रहा है। सही है, देखें रिकंस्ट्रक्शन चल रहे हैं भुट्टो भाई के जो घर है ना, घर की रिकंस्ट्रक्शन चल रही देख सकते हो। हमारे साथ एक नन्ना से एक छोटा सा हाय थला रेवर भी है। ये देख सकते हो भुट्टो भाई का घर। सही है ना, ये हॉल है। सही है, तो यहाँ पे जब मेहमान वगैरह आते हैं देखते तो उनमें जो है मोहम्मद नियाज़ भुट्टो तो टिकटॉकर साहब हाय चला हाय। ये देखिए ये काम कर रहा है। ये देखे मुख्तार भुट्टो अल हाय चला मुख्तार अल जो वही भुट्टो अल पानी बंद वही बंद बोला अला मुख्तार बोला अल वही भुट्टो। ओ यार अला रात वही बंद है वही खराब दूंगा। ये देख सकते हो गाइस यहाँ पे टीवी वगैरह। सही है, टीवी का सीन है, इसको बंद करो। ये फ्रीजर वगैरह हो गई। आपका भाई भुट्टो भाई उसको भी करना है, भी चूना भी करना है, उसको मुकम्मल तौर पर रिपेयर करेंगे। सही है रेफर सही बोल रहा हूँ ना, इसको अभी मुकम्मल तौर पर ऐसा बनाएंगे घर को किसी ने सोचा भी नहीं होगा। क्या कहते हो हैं? सुई भी गिरे तो नज़र आनी चाहिए, इतना पाक साफ होना चाहिए। आ जाओ यार नियास, आ जाओ यार, दिखा देना और भी चीज़ें दिखा दे नियास, आ जाओ। ये देख सकते हो गाइस, एक फिर यहाँ पे है ये अम्मी अब्बू वगैरह का रूम है। सही है ना, यहाँ पे खूब ये क्या कहते हैं ज़िलज़लों की वजह से इसकी कंडीशन कुछ ज़्यादा ख़राब हो गई है। तोड़ फोड़ कर हमने मज़ीद इसको अभी रिपेयरिंग के लिए तैयार किया है। क्या कहते हो मोहम्मद नियाज़ भुट्टो? सही कहते हो ना। ये देखें रिपेयरिंग का पूरा ऊपर वाला निज़ाम तकरीबन पूरा हो गया, एंड हो गया काम ऊपर वाला।